घी खाने से सेहत को कई लाभ मिलते हैं, लेकिन कुछ लोगों के लिए घी का सेवन नुकसानदायक भी साबित हो सकता है। आयुर्वेद में स्वास्थ्य समस्याओं में घी का सेवन करना सख्त मना है। घी हेल्दी फैट से भरपूर होता है, साथ ही इसमें कई जरूरी विटामिन और मिनरल्स भी मौजूद होते हैं। इसलिए हेल्थ एक्सपर्ट्स रोजाना घी का सेवन करने की सलाह देते हैं। लेकिन बहुत से लोग मानते हैं कि सर्दी, जुकाम और खांसी में घी का सेवन नहीं करना चाहिए। लेकिन क्या वाकई ऐसा है? खांसी जुकाम की समस्या में घी खाना चाहिए या नहीं, चलिए बताते हैं आपको इस वीडियो में। एक्सपर्ट्स की माने तो घी में मौजूद विटामिन ई शरीर में एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। यही कारण है कि घी का सेवन करने से कैंसर, गठिया और मोतियाबिंद जैसे रोगों के खतरे कम होते हैं। दिल को स्वस्थ रखने में भी ये एक अहम भूमिका निभाता है। आयुर्वेद में घी को रोजाना खाए जाने वाले सबसे हेल्दी फूड्स में से एक माना जाता है। इससे सेहत को अनेक लाभ मिलते हैं। दरअसल घी त्वचा के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इसमें एंटी एजिंग गुण होते हैं, जिससे झुर्रियों और फाइन लाइंस को कम करने में मदद मिलती है। आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए भी घी का सेवन किया जाता है। घी खाने से दिमाग तेज होता है और याददाश्त भी बेहतर होती है। पेट के लिए भी बहुत फायदेमंद माना जाता है। लेकिन खांसी में घी का सेवन करते हैं तो इससे शरीर में कफ की मात्रा बढ़ती है। इसलिए आयुर्वेद में सर्दी खांसी की समस्या में घी का सेवन करने से परहेज करने की सलाह दी जाती है। अगर आप सर्दी खांसी में घी का सेवन करते हैं तो इससे आपकी मौजूदा स्थिति बदतर हो सकती है। यही कारण है कि हेल्थ एक्सपर्ट्स खांसी जुकाम में घी खाने से मना करते हैं। फिलहाल हमारे इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।